أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. محترم سامعین اور سامعات، ہم اپنی ہر نماز کی ہر رکعت میں اللہ تعالیٰ سے سیدھا راستہ مانگتے ہیں. سیدھا راستہ کتنے پرسنٹ ہے؟ جو سب سے زیادہ سیدھا ہے وہ سب سے زیادہ جنت کا مختصر راستہ ہے. آپ دو نقطے لگا لیں، ان کے بیچ میں جو آڑی تیڑی لائن ہوگی وہ لمبی ہوگی، جو بالکل سیدھی ہوگی وہ سب سے مختصر ہوگی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم سیدھا راستہ مانگتے ہیں، مطلب یہ کہ ہم توحید والے ہوں، شرک نہ کریں، مطلب یہ کہ ہم نمازی ہوں، اللہ تعالیٰ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کرتے ہوں. بہت زیادہ عقیدے کی چیزیں ہیں، بہت زیادہ اعمال کی چیزیں ہیں جن میں ہم اللہ تعالیٰ سے سیدھا راستہ مانگتے ہیں. ان میں کچھ چیزیں منہج کی باتیں ہوتی ہیں، عقیدہ بھی ٹھیک ہو، منہج بھی ٹھیک ہو، نظریات، افکار، سوچ اور اعمال بھی ٹھیک ہو. جس شخص کے اعمال اچھے ہیں، بسا اوقات بنیادی عقیدہ بھی اچھا ہوتا ہے، مگر اس کا منہج درست نہیں، اس کا طریقہ سوچ فکر اچھی نہیں، اس کو جب چاہے شیطان ڈائیورٹ کر دیتا ہے اور جب چاہے شیطان کے حواری انسان ڈائیورٹ کر دیتا ہے. تو آج ہمارے زمانے میں، بلکہ آج سے نہیں، عہد صحابہ سے دو سوچیں چلی آتی ہیں. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں کچھ لوگوں نے وقت کے حکمران کے خلاف خروج کیا، صحابی ہیں، داماد مصطفیٰ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور جنتی ہیں. فرمایا عثمان فی الجنہ، عثمان جنتی ہے. اس کے بارے میں ایسا پروپیگنڈا، ایسی موو چلائی، ایسی تحریک کھڑی کی کہ لوگوں نے ان کو واجب القتل قرار دے دیا، اور پھر مسلمانوں نے ہی ان کو شہید کیا. ایک سوچ یہ ہے، حکمرانوں کی برائیاں کرنا، ان کی برائیوں کو گناہ بنانا، گناہ کو کبیرہ بنانا، کبیرہ کو واجب القتل بنا کر کے کھڑے ہو جانا، اور جو اس کو برا نہیں کہتا وہ عوام بھی کافر ہے، اور جو مولوی اس کی مذمت نہیں کرتا وہ مولوی بھی کافر ہے، نعوذ باللہ. اور یہی موو چلتی رہی ہمارے پچھلے 10 سال، اور دھماکے ہوتے رہے گلی گلی، محلے محلے، مسجدوں میں، مدرسوں میں، پولیس اسٹیشنوں پہ، جی ایچ کیو میں، ہر جگہ پر. یہ ایک سوچ ہے، تکفیر کی سوچ، مسلمان کو کافر قرار دینے کی سوچ. دوسری سوچ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے زمانے میں آئی، کہ انہوں نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو اللہ کہہ دیا. علی، نعوذ باللہ، ان میں اللہ والی صفات. یہ بنیادی دو سوچیں، کچھ نے حضرت علی کو اللہ کہہ دیا، اور یہ جو پیچھے سے چلے آ رہے تھے جنہوں نے حضرت عثمان کو واجب القتل قرار دیا، انہوں نے حضرت علی کو بھی کافر قرار دے دیا، نعوذ باللہ. تو ان کو اللہ کہنے والے اور ان کو کافر کہنے والے، یہ دو سوچیں اس وقت سے آ رہی ہیں. توحید ایک نمبر کی، اللہ کے ساتھ کوئی شریک ہے؟ بالکل نہیں. نماز کیسے پڑھنی ہے؟ بالکل سنت طریقے سے. منہج کی خرابی ہے، سوچ غلط ہے. تو جو لوگ ان دو سوچوں کے حامل آج بھی موجود ہیں، ان کو انسانوں کے شیاطین اور جنوں کے شیاطین اپنا اعلی کار سمجھتے ہیں، ان کو جب چاہتے ہیں ڈائیورٹ کر کے مسلمان عوام سے لڑا دیتے ہیں، اور جب چاہتے ہیں ان کو مسلمان حکمرانوں سے لڑا دیتے ہیں. یہ کام انہوں نے شروع کیا ہے، وہ مراکش سے، الجزائر سے صفائی کرتے چلے آ رہے ہیں، دیکھتے نہیں ہو حالت کیا ہے وہاں پر. لیبیا تک پہنچے ہیں، دیکھتے نہیں ہو وہاں حالت کیا ہے. شام تک پہنچے ہیں، وہاں دیکھتے نہیں ہو حالت کیا ہے.
कभी इतना बुरा हशर काफर हुक्मरान ने मुसलमान के इलाके का नहीं किया होगा जितना इस वजह से हो रहा है। बुनियाद शोला कहां से चलता है? मैं मानता हूं इन तमाम हुक्मरानों की गलतियों को, बस औकात उनके अकीदे के फसाद को भी मानता हूं, लेकिन जो उनके खिलाफ खड़े होकर असलहा उठाकर नुकसान और फसाद आया है उसका कोई अंदाजा कर सकता है? तो ये तकफीर की सोच कहीं 100% है जैसे दाएश है, अपने सिवा अपने अमीर के सिवा किसी दुनिया के हुक्मरान को नहीं मानते और मुसलमान भी नहीं मानते। किसी में थोड़ी कम है जैसे अलकायदा है, इख्वान मुस्लिमीन मिस्र में हैं, उनकी सोच की यहां पाकिस्तान में जमातें भी हैं, तो हुक्मरानों के खिलाफ जो खड़े हों और फसाद मचाएं और काफर को उन पर गलबे का मौका दें, मुसलमानों को आपस में लड़ाकर तबाह कर दें, इस सोच को इख्वान की सोच कहा जाता है। और जो हजरत अली को अल्लाह मानते हैं वो तो आप जानते ही हैं। इस वक्त सऊदीया का भी इन्हीं दो सोचों ने घेरा किया हुआ है। बहरीन में कौन है, उसके साथ उनके मशरकी सूबे में कौन है, उसके बाद यमन में हौसी कौन है, उसके बाद इराक में कौन है, लबनान में कौन है, एक सोच ये है। दूसरी सोच है मुसलमान हुक्मरानों को काफर या कम अज कम इस जीने का हक ना देने वाले, वो इख्वान की सोच। उनकी तकरीबन 20 से ज़्यादा साल सूडान पर हुकूमत रही, मिस्र पर उनका गलबा, और जो हमास है उनकी सोच भी यही है, और उसके बाद कतर की सोच ये है, उसके साथ तुर्की की सोच ये है। वो खेल जो वहाँ मराके से लेकर चलता चला आ रहा है वो यही हरमैन की सरजमीन में खेलना चाहते हैं। अब आपके सामने ये बहुत बड़ा इस वक्त प्रोपेगेंडा नजर आता है और बड़े तौहीद वाले भी करते हुए नजर आते हैं ना समझ होने की वजह से कि देखो जी इमारात ने इसराइल को तस्लीम कर लिया, बड़ा गलत किया। इस तस्लीम करने से अमेरिका खुश हुआ है ना, इसराइल खुश हुआ, तो जो काम उनको खुश करता हो वो अच्छा कैसे हो सकता है, बड़ा गलत किया। लेकिन इस गलत काम को इस्तेमाल किया जा रहा है कि तुर्की बड़ा अच्छा, तुर्की अच्छा और इन्होंने तस्लीम कर लिया, हालांकि वो दसियों साल पहले तस्लीम कर चुका है और उसके इसराइल के साथ मुआहदे भी हैं। इसी तरह सऊदीया की गलतियां, उनका मॉडरेशन, मॉडर्निज्म, ये बुरी बात है, इसको कोई भी अच्छा नहीं कहता, लेकिन वो कितने मजबूर हैं वो अल्लाह जानता है। जब आपने उन्होंने फौज मांगी, आपने झंडी करवा दी तो वापस गए अमेरिका की तरफ, तो अमेरिका तो अपनी शर्तों के साथ आएगा ना, वो तो ऐसे नहीं आएगा। वो कितने मजबूर हैं, किस वजह से वो ये सारे गंद को तस्लीम कर रहे हैं, मान रहे हैं, ये अल्लाह जानता है। लेकिन इसके मुकाबले में तुर्की को लाकर उस ड्रामे की वजह से क्या हुआ जी, इस वक्त बड़े एनालिस्ट, बड़े बड़े टीवी पर बैठने वाले, बड़े बड़े अखबारों में लिखने वाले, पाकिस्तान ने खरा खरा जवाब दे दिया सऊदीया को, चाइना से लेकर $1 अरब की रकम वापस कर दी। अब जनाब वो बात नहीं चलेगी, पाकिस्तान अपने फैसले खुद करेगा, तुर्की कश्मीर के हक में बोल रहा है, सऊदीया हक में नहीं बोल रहा है, वो गलत हुआ ये ठीक हुआ, वो मुसलमानों की क़यादत के लायक ना रहा ये लायक हुआ, इसकी खिलाफत दोबारा आ रही है, वो पता नहीं एक खामखा का मुआहदा बना रखा है सऊदीया के साथ, हालांकि ऐसा कोई मुआहदा है ही नहीं जी, वो ख़त्म हो रहा है 2023 में, वो उनका काफरों के साथ मुआहदा ख़त्म हो रहा है, इनके साथ कोई मुआहदा है ही नहीं। अब आप अंदाज़ा लगाओ
कि जो 70 साल से आपका पूरा तेल जो फौजी हलके का पूरा कर रहा हो और कभी बिल मांगना नहीं, बिल देता ही ना हो, और आज वो बयान नहीं दे रहा कश्मीर के हक में, बयान नहीं दे रहा, उसको मिलाया जा रहा है उसके साथ जो खाली कुछ नहीं कभी देता, सिर्फ बयान देता है, कुछ नहीं देता सिर्फ बयान देता है, उसके साथ मिलाया जा रहा है। और फिर जितना गंद और जो बुराइयां इस वक्त सऊदीया में आ रही हैं या आना चाह रही हैं, वो उससे 1000 गुना ज्यादा तुर्की में पहले दिन से मौजूद है। पूरा यूरोप है, आज से 3-4 साल पहले, 10 साल पहले तक उनका पूरा मोटो ही ये था, पूरी हुकूमत की कोशिश ही ये थी कि हम यूरोपीय यूनियन का मेंबर बनना चाहते हैं, हमसे आप बेहियाई करवा लो, बेगैरती करवा लो, हमें नंगा कर लो, जो भी कर लो, हमें मेंबर बना लो। और पूरा सेकुलर माशरा, सेकुलर हुकूमतें, सेकुलर फौज, और इसके मुकाबले में तौहीद वाला मुल्क, हरमैन का पासवान मुल्क, और जिसके निसाब में इस्लाम पढ़ाया जाता है, जिसकी पूरे दुनिया में इस्लाम के लिए खदमात हैं, मुकाबला किया जा रहा है, इसकी क्यादत खत्म हो गई, अब वो आएगी। जितने जुर्म गनवा लो इनके, मैं भी आपके साथ हूं, लेकिन ये याद रखो कि जिसको मुकाबले में ला रहे हो वो ये जुर्म आज से 10 साल पहले कर चुका है। तो इसलिए अजीज भाइयों, ये इख्वानी फिक्र है, तुर्की की सोच इख्वानी, जब निकला खजूर से गिरा, आसमान से गिरा खजूर में अटका, सेकुलरिज्म से निकला इख्वान में अटका है, बगल में उसके मिस्र के लोग हैं, दूसरी तरफ उसके कतर है, इनका गठजोड़ है, और तीनों दोनों फिक्रों ने हरमैन की सरजमीन को घेरे में लिया हुआ, और वो इन जालिमों से बचने के लिए काफर की मिन्नत करते हैं, और काफर उनका गला दबाकर उनसे वो काम करवाते हैं जो आप देख रहे हैं। तो जो वो कर रहे हैं, अपनी फौजें बनाई होती, अपने आप को मजबूत किया होता, तो आज उनको भी ये दिन ना देखने पड़ते, वो उनकी गलती है। लेकिन याद रखो, पाकिस्तान का उनसे ऐसा ताल्लुक है जो ईमान का ताल्लुक है, वो उस वक्त ख़त्म होगा जब दोनों में से एक बेईमान हो जाएगा, वरना वो ख़त्म नहीं हो सकता। कुर्बानियों का ताल्लुक, तआवुन का ताल्लुक, वो एक इजाफी है, हमारा अकीदे का ताल्लुक है, ईमान का ताल्लुक है, वो ख़त्म नहीं हो सकता जब तक दोनों में से एक बेईमान ना हो जाए। और उसके मुकाबले में जिसको ला रहे हो, उनमें ना तौहीद है, सूफियत है, और दुनियावी हिसाब से जो बुराइयाँ आपको कहीं भी नजर आती, सब वहाँ भरी भरी हैं। एक ड्रामे के जरिए, ड्रामे के साथ किसी को मुजाहिद बना देना, और ऐसी मुसीबत के हर शख्स का दिमाग खराब होता जा रहा है ड्रामा देखकर, जिसमें सूफियत है, इब्ने अरबी जो सूफियत का इमाम है उसको वहाँ पे बहुत बड़ा हीरो बनाया गया है, बेहियाई और उरियानी अलग है, मौसीकी अलग है, लेकिन लोग देख रहे हैं धड़ाधड़, और उसकी बुनियाद पर फैसले कर रहे हैं, और समझ नहीं आती कि किसके साथ उसको मिलाया जा रहा है। इसलिए अजीज भाइयों, याद रखो, ये दोनों सोचों ने बेड़ा गर्क किया है उम्मत इस्लामिया का, पूरी तारीख उठा करके देख लो, काफर पर इनके हमले नहीं है, सारे मुसलमानों पर ही है, पूरी तारीख उठा कर देख, जब भी लड़े हैं मुसलमानों से लड़े हैं, कोई फतूहात नहीं की इन्होंने। इसके मुकाबले में इब्ने हम्बल का मौकफ है, कितने साल जेल में काटे मगर हुक्मरान के खिलाफ एक रफ्ज़ नहीं बोला, और फरमाया करते थे अगर मुझे पता चल जाए कि मेरी ये दुआ ज़रूर कबूल होगी तो मैं हुक्मरानों के हक में करूँगा, क्यों, वो ठीक हुए तो उम्मत ठीक हो जाती है। आपके साथ क्या हुआ, आपकी जमात के साथ क्या हुआ, क्या पाकिस्तान ऐसी कोई मिसाल दे सकता है? एक मुजाहरा हुआ, और इसके मुकाबले में आप देख लो फसाद मचाने वाली जमातें भी मौजूद हैं। तो हम इब्ने हम्बल वाले लोग हैं, हम इब्ने अब्दुल वहाब वाले लोग हैं, तहरीक चला करके, अमन कायम करके, तौहीद कायम करके दिखा दिया,
آج تک اس کے ثمرات نظر آتے ہیں. اور جو دو سوچوں کا میں تذکرہ کر رہا ہوں انہوں نے آج تک کوئی کام ڈھب کا کام کیا ہو دکھاؤ. صرف اپنوں کو مارنا, انہیں پر چڑھائیاں کرنا اور فساد مچانا, اور کافروں نے ان کو استعمال کر کے مسلمانوں کے ملکوں کے ملک تباہ کر دیے. اس لیے عزیز بھائیو ہمیں اپنے عقیدہ بھی ٹھیک رکھنا چاہیے, اعمال بھی, افکار سوچ اور منہج بھی درست رکھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق دے ہمارے.